वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स। हमारा टेस्ट डे है, टेस्ट हमारा चल रहा है। इस वक्त हमें जो टेस्ट देने वाला स्टूडेंट है इसका नाम है एहसन। एहसन जो है वो 8वीं क्लास में पढ़ता है और इसकी जो है वो 17 साल जो है वो एज है। पहला ही टेस्ट है, होम लॉ का टेस्ट है। एहसन आपका भी होम लॉ का ही टेस्ट है? ठीक है, शाबाश। जैसे ही होम लॉ के ऊपर मैं क्लिक करता हूँ आपका टेस्ट जो है वो स्टार्ट हो जाएगा। मैं इसके ऊपर अभी क्लिक कर देता हूँ तो यहाँ से थोड़ा जो है वो नीचे आ जाते हैं और नॉर्मल को तब्दील करके लॉन्ग पे आ जाते हैं। ठीक है, अच्छा जैसे ही आप रेडी हो आप लिखना स्टार्ट कर दें। टेस्ट आपका शुरू है, शाबाश। याद रहे कि हर एक गलती का एक नंबर माइनस होगा। अगर आपकी 32 वर्ड पर मिनट है, 2 गलतियाँ तो 30 हम दर्ज करेंगे इसको। शाबाश, वेरी गुड। शाबाश, अभी तक तो ऐसा ठीक ही लगता है लेकिन आखिर में पता चलेगा। आपकी 3 गलतियां हो गई हैं एहसन। आपका टोटल जो है वो स्पीड तो आपकी अच्छी आई है, 39 WPM है, लेकिन 3 गलतियों के बाद हम इसको लिखेंगे 36 जो है वो हम इसके जो है काउंट करेंगे। लेकिन फिर भी ये बड़ी अच्छी जो है वो स्पीड है, ठीक है, क्योंकि अभी जो है वो इब्तदाई टेस्ट चल रहे हैं, थोड़े ही दिन हुए हैं इन बच्चों को जो है वो लिखते हुए। ठीक है जी, ओके।